हाय फ्रेंड आज मैं खाने वाला हमारा सब मणिपुर की स्टाइल की सब्ज़ी है। हम लोग ऐसे फिश ड्राई फिश ऐसे डालती है और ये है कड़वा होते थोड़ा छोटा छोटा होता है। ये पहाड़ का कड़वा होता है। और ये है वाई वाई और जोंगचा का सिंजू। और ये है चिकन। और ये है सरसों की फ्लावर। तो फ्रेंड मैं स्टार्ट करती हूँ। टेस्टी है। ये ज़्यादा ड्राई हो गया ना, इतना पकने के बाद भी सॉफ्ट नहीं हो रही, इतना टाइट हो रही है।